फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ देसी नुस्खे की रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। पुराने ज़माने में जब हमें ठंड लगती थी, सर्दी या जुकाम होता था, तो हमारी दादी और नानी इस रेमेडी को बनाकर हमें खिलाती थी और हमसे बीमारी कोसों दूर भाग जाती थी। तो ये एक तरीके की देसी मिठाई भी है और देसी नुस्खा भी है। तो चलिए बिना देर के बनाना स्टार्ट करते हैं। इस देसी मिठाई को बनाने के लिए डियर इन सभी देसी घर में मौजूद चीज़ की ज़रूरत है। यहाँ पर मैंने जिन इंग्रेडिएंट्स का यूज़ किया है, इसमें देसी गुड़ हाफ कटोरी, सौंठ हाफ टी स्पून, सौंफ पाउडर हाफ टी स्पून, ब्लैक पेपर पाउडर 1/4 टीस्पून, रॉ सॉल्ट यानी सेंधा नमक 1 पिंच, दालचीनी का पाउडर 1 पिंच, हल्दी पाउडर 1 पिंच, हाफ टेबल स्पून कच्चा नारियल। उसके छिलके को हटा देंगे और उसे छोटे छोटे पीसेस में कर लेंगे। कुछ टुकड़े बादाम के, हाफ टी स्पून देसी घी। इस देसी मिठाई को बनाकर खाने के बाद आपसे ठंड कोसों दूर भाग जाएगी। जुकाम होने पर बड़े हो या बच्चे, सभी की खांसी जुकाम कोसों दूर भाग जाएगी। मैंने अपने बच्चे के लिए बनाया तो मुझे याद आया कि ये दादी और नानी के नुस्खे आपके साथ ज़रूर शेयर करने चाहिए। चलिए अब आगे की रेसिपी बनाते हैं। सबसे पहले गैस पर कोई बर्तन रख देंगे जिसका तला थोड़ा भारी हो, वरना गुड़ जल जाएगा। और गैस को ऑन करके उसकी फ्लेम लो पर कर देंगे। हाफ कटोरी के लगभग गुड़ है, इसको डाल देंगे। गुड़ को हल्का सा मेल्ट होने देंगे। गुड़ बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए डियर। इस रेसिपी को मैंने गैस और माइक्रो दोनों पर बनाया है। इस देसी मिठाई को बनाने के लिए मात्र 1 से 1.5 मिनट का समय लगता है। सौंठ पाउडर डाल देंगे। अगर सौंठ पाउडर नहीं है, आप अदरक को कूटकर उसे डाल सकते हैं। ब्लैक पेपर पाउडर, हल्दी पाउडर, इलायची पाउडर। इलायची पाउडर, अगर किसी के जोड़ों में दर्द है तो भी इलायची पाउडर बहुत फ़ायदा करती है और ये गले से खराश को दूर करती है। घी प्योर देसी घी होना चाहिए। कच्चे नारियल के कुछ पीसेस, दालचीनी पाउडर और सौंफ का पाउडर। सौंफ का पाउडर इसलिए डालते हैं जिससे गले में रिफ्रेशमेंट बनी रहती है, सांसें हमारी तरोताज़ा होती हैं। इन सभी को डालकर गैस को बंद कर देंगे और एक स्पून से इसे बराबर चला देंगे। बस इस रेसिपी को बनाने के लिए, इस देसी मिठाई को बनाने के लिए सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है कि गुड़ जलना नहीं चाहिए। सेंधा नमक डालेंगे। सेंधा नमक मीठे को बैलेंस करता है। साथ ही अगर हमारे गले में खराश है या फिर खांसी आ रही है सूखी, तो ये सेंधा नमक कफ को गलाने के लिए मदद करता है। फिर से दोबारा गैस को ऑन करेंगे, फ्लेम लो पर होनी चाहिए। सॉल्ट को डालकर स्पून से एक बार चला देंगे, हल्का सा पका लेंगे और फिर गैस को बंद कर देंगे। डियर, इसे गरम गरम ही खाना है। बस आपका मुंह नहीं जलना चाहिए, जीभ नहीं जलनी चाहिए। फूकते हुए इसको खाना, और इसको खाने के बाद डियर आपको चाय, पानी, दूध, जूस कुछ भी नहीं लेना है। इसलिए रात में जब आप बेड पर जाएं तो इसे खाकर और सो जाएं और सुबह तक आपका बुखार, जुखाम, खांसी, ठंडी सभी कुछ दूर भाग जाएंगे। अब मैं आपको सेम प्रोसेस माइक्रो में करके दिखाऊंगी। माइक्रो में टोटल 1.5 मिनट का टाइम लगता है। ये बिल्कुल ओरिजिनल टाइम है। सेम इसी प्रोसेस को दोबारा रिपीट करना है। सभी मसाले इसी तरीके से डालने हैं गुड़ के साथ और माइक्रोवेव में मेल्ट कर लेना है। फर्स्ट बार में 1 मिनट लगा, दूसरी बार में आधा मिनट और लगा। डियर, माइक्रो पर 1.5 मिनट का टाइम पूरा हो गया है। देसी मिठाई दादी नानी की रेमेडी बनकर रेडी है। जब आप इसको खाएंगे, हल्का गर्म ही इसे खाना है, तो ये आपकी मिठाई की भूख को भी पूरा करती है। आपको कहीं से भी किसी और मिठाई को खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने सभी इंग्रेडिएंट्स का परफेक्ट रेशियो डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप सभी इस पुराने ज़माने की देसी मिठाई को बनाएं और अपनी नानी
दादी और माँ का थैंक यू करें, क्योंकि ओल्ड इज गोल्ड है डियर। फ्रेंड्स, वीडियो को देखें, बनाएं और इसे बनाकर आप अपने परिवार के साथ एक एक चम्मच सभी खाएं रात में सोते समय, और ठंड को और बीमारी को कोसों दूर भगाएं। और वीडियो पसंद आने पर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय डियर।